हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ कोल्ड एंड कफ़ के लिए एक काढ़ा बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। तो इसके अंदर मैंने एक कप पानी लिया है और इसके अंदर मैं मुलट्ठी मिला रही हूँ और थोड़ी सी काली मिर्च मिलाई है मैंने 4 से 5 दाने, और यहाँ पे मैंने छोटी इलायची डाल रही हूँ और एक पीस मैं जो है वो डाल रही हूँ बड़ी इलायची का। तो इस काढ़े में थोड़ी सी मैंने यहाँ पर ऐड कर दी है तुलसी। तो ये जो काढ़ा है इसको हम 10 मिनट तक उबालेंगे और इसको आप 3 टाइम लीजिएगा, आपका कोल्ड एंड कफ बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा। आई होप आपको मेरी ये रेमेडी ज़रूर पसंद आएगी, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरी रेमेडी को शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।